तो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप? चलो अच्छे हो ही होंगे, अच्छे नहीं बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आ चुका हूँ आप लोगों के साथ एक काइनमास्टर का ट्यूटोरियल लेकर। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हो कि मैं जो काइनमास्टर डॉन मोड यूज करता हूँ, भी लेटेस्ट प्ले स्टोर का मोड, तो आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो है काइनमास्टर के न्यू ट्रांजिशन 3D ट्रांजिशन इफेक्ट के टॉपिक पर। तो फ्रेंड्स, इस इफेक्ट का नाम है ब्रेकआउट और फ्रेंड्स यह बहुत ही खास इफेक्ट है। इसको आपको काइनमास्टर के स्टोर में जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं एक प्रोजेक्ट ले लेता हूं और आपको दिखाता हूं कि यह कैसा इफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, मैं मीडिया से दो तीन बैकग्राउंड ले लेता हूं। फ्रेंड्स, इसको देखिए मैंने मोड कर रखा है और इसमें मैंने 6 नए बैकग्राउंड खुद ही ऐड कर रखे हैं फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स, मैंने ले लिए तीन बैकग्राउंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स, जैसे कि मैं ट्रांजिशन इफेक्ट पे क्लिक करता हूं, तो फ्रेंड्स यहां से गेट मोड वाले पे ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, यह खुल चुका है। इसके बाद फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि सबसे ऊपर ब्रेकआउट न्यू बता रहा है फ्रेंड्स, जो कि नया अपडेट हुआ है फ्रेंड्स। इसको मैंने इंस्टॉल कर रखा है फ्रेंड्स, आपको भी इसको डाउनलोड कर लेना होगा फ्रेंड्स। इसके बाद यह खुद ही इंस्टॉल हो जाएगा फ्रेंड्स। यह 1.8 MB का है फ्रेंड्स, आपको डाउनलोड कर लेना होगा फ्रेंड्स। तो जैसे कि फ्रेंड्स, मैं बैक आ जाता हूँ और नीचे जाकर फ्रेंड्स मैंने जो डाउनलोड किया है ब्रेकआउट, उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको 4 नए ट्रांजिशन मिल जाएंगे। तो फर्स्ट वाला मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ फ्रेंड्स। तो देख सकते हो कि फ्रेंड्स कैसा इफेक्ट आ रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसा ही इफेक्ट आपको चारों ट्रांजिशन इफेक्ट में अलग अलग में फ्रेंड्स आप यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स, एक और यूज करके मैं दिखा देता हूँ वही वाला दूसरा। तो फ्रेंड्स, मैं होल वाला ले लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो फिर से कैसा होल की तरह होल जैसे टूटता है वैसा इफेक्ट आ चुका है फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स, इसमें आप अगर साउंड इफेक्ट भी जोड़ना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इसमें आपको काइनमास्टर के एसेट में आपको वह साउंड इफेक्ट मिल जाएगा फ्रेंड्स। मैं इसके एसेट स्टोर में जाता हूं। तो फ्रेंड्स, इसका एसेट स्टोर भी लेटेस्ट वर्जन है, इसीलिए यह अपडेट हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको साउंड इफेक्ट में जाना है। तो फ्रेंड्स, यह खुल चुका है। इसमें भी आप देख सकते हो कि फ्रेंड्स इसमें 4 नए साउंड इफेक्ट आ चुका है। यह 4 आपको नहीं डाउनलोड करना है फ्रेंड्स, आपको नीचे जाना है फ्रेंड्स और एक साउंड इफेक्ट आएगा फ्रेंड्स, उसका नाम है ब्रेकिंग ग्लास। उसको आपको डाउनलोड कर लेना है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो ब्रेकिंग ग्लास, इसको आपको मैंने यह इंस्टॉल कर रखा है फ्रेंड्स, डाउनलोड कर रखा है, आपको यह डाउनलोड कर लेना है फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स, जैसे कि मैं बैक आता हूँ और इसको फिर से एडिट कर दिखाता हूँ और साउंड इफेक्ट जोड़ कर दिखाता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स, मैं इफेक्ट्स साउंड इफेक्ट वाले पे जाता हूँ और इसमें आपको 4 साउंड इफेक्ट ब्रेकिंग ग्लास में मिल जाएंगे फ्रेंड्स। आप चारों यूज कर सकते हो और अच्छा सा लुक दे सकते हो फ्रेंड्स अपने वीडियो के एडिटिंग में। फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक ठोक ही दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपको यह चैनल सब्सक्राइब करने का मन कर रहा है तो फ्रेंड्स ऐसे ही काइनमास्टर एडिटिंग सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।